एक लकड़ी काटने वाली मशीन अचानक से गोली की तरह लकड़ी को क्यों फेंक देती है? दरअसल जब कोई लकड़ी टेबल सॉ पर काटी जाती है तो सब कुछ तब तक ठीक चलता है जब तक लकड़ी सही एंगल और पोजीशन में होती है। लेकिन जैसे ही लकड़ी अचानक से ब्लेड में फंस जाती है या मुड़ जाती है तो ब्लेड उस लकड़ी को जोर से पीछे यूजर की तरफ फेंक देती है, जिसकी स्पीड बंदूक से निकली गोली के बराबर होती है। लेकिन ऐसा होता क्यों है? तो देखो, जब टेबल सॉ का ब्लेड आमतौर पर 3000 से 5000 की स्पीड पर घूम रहा होता है तभी लकड़ी उसमें फंस जाती है। तो वो घूमता हुआ ब्लेड उस लकड़ी को अपने साथ खींचता है और जैसे ही लकड़ी को रास्ता नहीं मिलता तो ब्लेड उसे पूरे जोर के साथ पीछे फेंक देती है, जिसे किकबैक कहते हैं। ये इतना खतरनाक हो सकता है कि इससे लोग घायल हो जाते हैं, यहाँ तक कि जानलेवा भी साबित हो सकता है।